रायबरेली में सिविल लाइंस और मलिक मऊ के बाद अब रेलवे स्टेशन के आसपास जितनी भी अवैध दुकानें थीं और जितना भी अवैध निर्माण हो रखा था, कल जेसीबी ने उस पर अपना कार्य कर दिया है। और जैसा कि आप देख सकते हैं, चरण होटल के आसपास से लेके पूरा मनसा देवी से आगे जो दीप सूज है, वहाँ तक जितनी भी अवैध दुकानें इस रोड के अगल बगल लगी हुई थी, सारी की सारी हटा दी गई।